transition elements and coordination chemistry. Chapter contain definition, general characteristic, oxidations, states and their stability, color, excluding detail of electronic transition, calculation of spin only, magnetic moment, coordination compound nomenclature of mononuclear coordination compound, linear, tetrahedral, square, planar, and octahedrals, and various level of multiple choice questions. So यहाँ पे थर्ड 3D सीरीज में स्कैंडियम 21 टिटानियम 22 वेनाडियम 23 chromium 24 manganese 25 iron 26 cobalt 27 nickel 28 copper 29 zinc 30 4D series में yttrium 39 zirconium 40 nubidium 41 molybdenum 42 Tantium 43, rubidium 44, rhodium 45, palladium 46, silver 47, cadmium 48. 5D series में lanthanum 57, hafnium 72, titanium 73, tungsten 74, iridium 75, osmium 76, iridium 77, platinum 78, ओरियम मतलब गोल्ड 79, मर्क्यूरी 80, 6D सीरीज में एक्टिनियम 89, रुफनियम 104. सो ये ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है? ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है? दोस एलिमेंट विच हैव द लास्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन इन d orbital or those element which have two outermost shell in complete are called d block element. d block element क्या होता है? ऐसा एलिमेंट जिनका लास्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल्स में, या फिर ऐसा एलिमेंट जिनका दो आउटरमोस्ट शेल जो है इनकम्प्लीट है, उसको बोलते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट. जिनका लास्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल्स में, ऐसा एलिमेंट्स को बोलते हैं डी ब्लॉक वैलेंस. They are called transition element as their property lies in between the property of S and P block element. ट्रांजिशन एलिमेंट भी बोलते हैं क्योंकि इनका जो प्रॉपर्टी जो है एस और पी ब्लॉक एलिमेंट के बीच में. ये द फर्स्ट ट्रांजिशन डी सीरीज इज 3D सीरीज हैविंग 10 एलिमेंट फ्रॉम स्कैंडियम 21 टू जिंक 30. यहाँ पे पहला ट्रांजिशन जो है डी सीरीज का वो है 3D सीरीज. इसमें 10 एलिमेंट है स्कैंडियम 21 से लेकर जिंक 30 तक. Here the second transition D series is 4D series have 10 elements. यहाँ पे सेकेंड ट्रांजिशन डी सीरीज में 4D रहता है. इसमें 10 एलिमेंट है 39 एट्रियम से लेकर कैडमियम 48 तक. Here the third transition D series is YD series having 10 element from 57 lanthanum 72 hafnium to 80 mercury. तो थर्ड ट्रांजिशन से डी सीरीज है 5D सीरीज, जिसमें 10 एलिमेंट जो है 57 lanthanum hafnium 72 और mercury 80. Here the fourth transition D series is 6D series having element from 89 actinium onwards. यहाँ पे D series का फोर्थ ट्रांजिशन है जहाँ पे ये 6D सीरीज में रहता है. उसमें एलिमेंट जैसे कि एक्टिनियम 89 से आगे जितनी भी एलिमेंट है वो 6D सीरीज में आता है. Here 3B and 2B groups elements are नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट. यहाँ पे 3B और 2B ग्रुप्स जो है वो नॉन टिपिकल ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं. 3B एंड 2B, ठीक है. 3B और 2B जो है, ठीक है, वो नॉन ट्रेडिशनल एलिमेंट्स हैं. नेक्स्ट इज इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. द जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ट्रांजिशन एलिमेंट इज n-1 d1 to 10 n is -1:2. तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ट्रांजिशन एलिमेंट का वो है n-1 d 1:10 और ns जो है 1:2. इन केस ऑफ 3D सीरीज 3D 1 to 10 4s 1 to 2, तो 3D में 1 to 10 और 4s में 1 to 2 रहता है. फॉर एग्जांपल 21 स्कैंडियम आर्गॉन 3D1 4s2 रहता है. स्कैंडियम 21 में आर्गॉन 3D1 4s2 रहता है. फिर 24 क्रोमियम में आर्गॉन 3D5 4s1 रहता है.
फिर 29 कॉपर में आर्गॉन 3d10 4s1 और 30 में जिंक आर्गॉन 3d10 4s2। आर्गॉन में 18 एलिमेंट्स रहता है। ओके, इन केस ऑफ 4d series 4d 1:10 5:0 to 2 some exceptional configurations 41 nomium krypton 4d 4 5s1 42 molybdenum krypton 4d 5 4s1 44 rudium kr krypton 4d 7 5s1 45 Rn krypton 4d8 5s1 46 palladium krypton 4d10 50 47 silver kr 4d10 5s1 रीज़न ऑफ एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन। ये एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन का रीज़न ये है, इट इज़ ड्यू टू न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन एंड इलेक्ट्रॉन फोर्स प्रेजेंट इन द एटम। ये जो एक्सेप्शनल कॉन्फ़िगरेशन है ये किसकी वजह से, न्यूक्लियर इलेक्ट्रॉन फोर्स की वजह से जो प्रेजेंट है एटम्स में। नेक्स्ट इज इन केस ऑफ 5d सीरीज 4f0 to 14 5d 1:10 6s2 so 70 है platinum 54 xenon 4f14 5d 9 4s1 79 orium 54 xenon 5f 4f14 5d 10 6s1 physiochemical property metallic character and related properties metallic character or related properties as in transition element the penultimate shell of electron is expanding, hence they have many common physiochemical property। ट्रांजिशन एलिमेंट में जो इलेक्ट्रॉन का पेनअल्टीमेट शेल जो है एक्सपांड होता है, बहुत सारे कॉमन फिजियोकेमिकल प्रॉपर्टी है। ऑल ट्रांजिशन एलिमेंट्स आर मेटल विद मेटालिक लक्स्टर ड्यू टू द लोअर एनर्जी वैल्यू। तो सभी ट्रांजिशन एलिमेंट मेटल्स है, उसमें मेटालिक लक्स्टर है। क्यों? क्योंकि इनका आयनिक एनर्जी का वैल्यू बहुत ही कम है, तो मतलब आसानी से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं, मतलब कम एनर्जी की ज़रूरत है लास्ट से इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए। ठीक है, मेटल इलेक्ट्रॉन इसलिए क्योंकि उसका आयनिक एनर्जी वैल्यू कम है। ऑल ऑफ दीज आर जनरली हार्ड डक्टाइल मैल्युएबल ब्रीटेबल एंड फॉर्म अलॉय। बाकी सब ये और जो है वो हार्ड है, डक्टाइल है, मैनेबल ब्रिटल है और अलॉय फॉर्म में रहता है। दिस आर गुड कनेक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ फ्री और मोबाइल इलेक्ट्रॉन। अभी जितने भी डी ब्लॉक में जो डी ब्लॉक में जितने भी एलिमेंट वो सब मेटालिक है। गुड कंडक्टर ऑफ हीट है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। क्यों? क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स या मोबाइल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इसीलिए। फॉर एग्जांपल कॉपर सिल्वर गोल्ड, इनका कंडक्टिविटी भी हाई है। दे आर हार्ड ड्यू टू स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्डिंग। अभी ये कॉपर सिल्वर गोल्ड ये सब हार्ड इसीलिए क्योंकि इनके पास स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्डिंग है। हार्डनेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन। हार्डनेस जो है ज़्यादा कब रहता है, जो मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा रहता है, जो नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा रहता है तब हार्डनेस ज़्यादा रहता है। और अनपेयर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा रहेगा उतना ही उसका हार्डनेस होगा, उतना ही उसका मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा। फॉर एग्जांपल chromium, molybdenum, tungsten are extremely hard due to maximum number of unpaired electron or stronger covalent bonding। अभी कुछ ऐसे डी ब्लॉक में एलिमेंट्स है जैसे क्रोमियम, मोलिब्डेनम, टंगस्टन। ये मेटल्स जो है काफ़ी हार्ड है क्योंकि इनके पास बहुत सारा अनपेयर इलेक्ट्रॉन है जो उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है, या फिर उसके पास स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्डिंग है। जिंक, कैडमियम, mercury are not very hard as no unpaired electron is present in them। लेकिन कुछ एलिमेंट डी ब्लॉक में जैसे कि जिंक, कैडमियम, मर्क्यूरी ये भी मेटल्स है लेकिन ये इतने हार्ड नहीं। क्यों? क्योंकि इनके पास अनपेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है। ठीक है, अनपेयर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है इसलिए इतना हार्ड नहीं है कंपेयर टू क्रोमियम, मोलिब्डेनम और टंगस्टन जिनके पास अनपेयर इलेक्ट्रॉन बहुत सारा है, इसलिए बहुत स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही हार्ड है। सिल्वर इज सॉफ्ट एंड लिक्विड ड्यू टू वीकर मेटालिक बॉन्ड। सिल्वर जो है
वो मेटल है और सॉफ्ट है और लिक्विड फॉर्म में, क्योंकि उसका मेटालिक बॉन्ड वीक है इसीलिए। एटॉमिक वॉल्यूम एंड डेंसिटी, दिस एलिमेंट हैव लो एटॉमिक वॉल्यूम but high density than S or P block element because of more nuclear pulls as nuclear charge is weakly screened। तो एलिमेंट जिनका लो एटॉमिक वॉल्यूम है लेकिन हाई डेंसिटी है कंपेयर टू एस या फिर पी ब्लॉक एलिमेंट से, क्योंकि इनका न्यूक्लियर का जो फोर्स है ज़्यादा रहता है, न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा रहता है, जिससे से स्क्रीनिंग बढ़ता है। ठीक है। वॉल्यूम डिक्रीजेस फ्रॉम 3B to 8 एंड देन इंक्रीज फ्रॉम 1B to 2B। वॉल्यूम जो इंक्रीज होता है 3B से लेकर 8 तक, या फिर इंक्रीज होता है 1B से लेकर 2B तक। डेंसिटी इंक्रीज फ्रॉम 3B to 8 है, देन डिक्रीज। डेंसिटी जो है इंक्रीज होता है 3B से लेकर 8 तक और बाद में डेंसिटी कम हो जाता है। Reason, it is due to small radius and close packed structure of atom of this element। तो ये वॉल्यूम डेंसिटी ये कम क्यों होता है? क्योंकि स्मॉल रेडियस की वजह से। ठीक है, क्योंकि एलिमेंट का साइज स्ट्रक्चर छोटा हो जाता है तो एटॉमिक रेडियस फिर छोटा हो जाता है। डेंसिटी इंक्रीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम, डेंसिटी ऑफ थर्ड सीरीज इज नियरली डबल व्हेन compared to the second series as the atomic weight is nearly double। डेंसिटी इंक्रीज होता है ऊपर से लेकर नीचे तक। थर्ड का जो डेंसिटी है वो नियरली डबल होता है कंपेयर टू सेकेंड सीरीज से। एटॉमिक वेट जो है वो डबल हो जाता है। मोस्ट ऑफ दिस एलिमेंट हैव अ डेंसिटी ग्रेटर देन 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। स्कैंडियम 3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, यूट्रियम 4.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। ज़्यादातर इस एलिमेंट का डेंसिटी ज़्यादा रहता है 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, थर्ड ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब 4.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। फॉर एग्जांपल टिटानियम इज 4.5, जिरकोनियम 6.9, हैफनियम 13.2 ग्राम पर cm क्यूब। इरिडियम हैज़ मैक्सिमम डेंसिटी इन द पीरियोडिक टेबल। इरिडियम का पास मैक्सिमम डेंसिटी है पीरियोडिक टेबल में, वह है 22.61 ग्राम पर ml, फॉलो बाय ऑस्मियम 22.57 ग्राम पर ml। तो इरिडियम का डेंसिटी जो है 22.61 ग्राम पर ml है, ऑस्मियम का 22.57 ग्राम पर ml है। मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, दिस एलिमेंट हैव हाई वैल्यूज ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। मेल्टिंग पॉइंट हियर टंगस्टन हैज़ हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट 3410 डिग्री सेल्सियस अमॉन्ग दिस मेटल्स। ये जो एलिमेंट है उनका बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है। टंगस्टन जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है वो है 3410 डिग्री सेल्सियस। मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट डायरेक्ट प्रोपोर्शनल टू मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ। मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है क्योंकि उसका मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ भी ज़्यादा है। ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन भी ज़्यादा है। तो जिस मेटल का मेटालिक बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा है, नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, वो मेटल सबसे स्ट्रॉन्ग है, सबसे टफ है, उनका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा है। मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज फ्रॉम 3B to 8B, then decrease due to डिक्रीज इन नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन। मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होता है 3B से लेकर 8B तक। ठीक है, बाद में फिर डिक्रीज हो जाता है मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन भी डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, जो तभी भी नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन डिक्रीज हो जाएगा, मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। लेकिन जिसका अनपेयर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है उसका मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा है, बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा है। तो 3B से लेकर 8B तक मेल्टिंग पॉइंट इसलिए ज़्यादा है और बॉइलिंग पॉइंट इसलिए ज़्यादा है क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन इंक्रीज होता है। लेकिन उसके बाद 8B के बाद से मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाता है क्योंकि अनपेयर इलेक्ट्रॉन डिक्रीज हो जाता है। मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम एक्सेप्ट इन फर्स्ट B to B ग्रुप्स। मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है इंक्रीज होता है ऊपर से लेकर नीचे तक, 1B और 2B ग्रुप्स को छोड़ के। ठीक है, सो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो बढ़ता है सिर्फ 1B और 2B को छोड़ के।
Tungsten is having higher melting point, higher boiling point compared to molybdenum. Molybdenum has higher melting point, higher boiling point compared to chromium. लेकिन एक्सेप्शनल केस है फर्स्ट बी का, ठीक है। मतलब ग्रुप नंबर 29 का एक्सेप्शनल केस है, बिकॉज कॉपर जो है मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा रहता है कंपेयर टू सिल्वर से। सिल्वर का मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा रहता है कंपेयर टू गोल्ड से। तो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होता है सॉरी, मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो बढ़ते रहता है। बस फर्स्ट बी और सेकंड बी एक्सेप्शनल है, क्योंकि हम ग्रुप नंबर 25 को देखेंगे तो मोलिब्डेनम, तो टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है कंपेयर टू मोलिब्डेनम से, और मोलिब्डेनम का मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है कंपेयर टू क्रोमियम से, क्योंकि उनके पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और ये टॉप टू बॉटम है। तो सबसे टॉप कौन सा है? टंगस्टन, बाद में उसके ऊपर मोलिब्डेनम और उसके ऊपर क्रोमियम, ठीक है। बट ग्रुप नंबर 29 मतलब फर्स्ट बी और सेकंड बी में एक्सेप्शनल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऊपर से नीचे नहीं, नीचे से ऊपर जो है उसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। जैसे कि कॉपर का मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है कंपेयर टू सिल्वर से, और सिल्वर का मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा कंपेयर टू गोल्ड से और एम से। जिंक कैडमियम्स zinc, cadmium and mercury have relatively lower melting point than the other d block element, as they have completely filled n minus n d orbital. The atoms are not expected to form covalent bonding among themselves. लेकिन जिंक कैडमियम मर्क्यूरी का बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट कम है। क्यों? क्योंकि उसके पास अनपेयर इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है। तो ये डी ब्लॉक एलिमेंट में उसका n-1 डी ऑर्बिटल ऑलमोस्ट कम्प्लीटली फिल है। तो उनके पास अनपेयर इलेक्ट्रॉन जो है बहुत कम है, मतलब ना के बराबर बहुत ही कम है अनपेयर इलेक्ट्रॉन। इसीलिए एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये एटम जो है कोवलेंट बॉन्डिंग फॉर्म कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। नेक्स्ट इज एटॉमिक रेडियाई. In a period, the value of atomic radii first decrease with increase of atomic number and then become almost constant and finally increase slightly. तो एटॉमिक रेडियाई का वैल्यू जो है वो पहले डिक्रीज होता है, फिर एटॉमिक नंबर, देखो एटॉमिक नंबर जैसे जैसे इंक्रीज होता है एटॉमिक रेडियाई का वैल्यू भी डिक्रीज होता है, ठीक है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है। सो 3B से लेकर 6B से लेकर 7B से लेकर 8 से लेकर 1B से लेकर 2B। तो एटॉमिक नंबर जैसे जैसे बढ़ता है एटॉमिक रेडियाई भी डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। और कुछ में तो कांस्टेंट ही रहता है, जैसे कि 3B से लेकर और 7B तक एटॉमिक साइज डिक्रीज होता है। बाद में 7B से लेकर 8B तक कांस्टेंट वैल्यू रहता है। फिर फर्स्ट B से लेकर 3B तक एटॉमिक साइज बढ़ जाता है। नेक्स्ट इज स्लाइटली इंक्रीज इन रेडियाई in 1A and 2B is due to pairing of electrons in d orbital, that is more electron repulsion occurs, hence z effective decreases. लेकिन रेडियाई जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है 1A और 2B में। क्यों? क्योंकि पेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन कम हो जाता है डी ऑर्बिटल में, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिपल्शन जो है वो बढ़ जाता है और न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीज हो जाता है। देखो 1A और 2B में साइज बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि उसमें अनपेयर इलेक्ट्रॉन तो है ही नहीं, तो उसमें इलेक्ट्रॉन पेयर होता है। तो इलेक्ट्रॉन रिपल्शन की वजह से न्यूक्लियर चार्ज या न्यूक्लियर फोर्स जो है डिक्रीज हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल कैम्बियम 1.44, टिटानियम 1.32,
vanadium 1.22, chromium 1.17, manganese 1.17, iron 1.17, copper 1.16, nickel 1.15, कॉपर 1.17, 1.25 एंगस्ट्रॉन्ग्स। देखिए ये जितने भी 4D सीरीज में जो डी ब्लॉक एलिमेंट का मेटल्स है, ठीक है, वो फर्स्ट से लेकर 7 तक डिक्रीज हो जाता है, हमें 7 से 8 तक कांस्टेंट होता है, फिर हमें 8 से सेकेंड बी तक इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि नंबर ऑफ अनपेयर इलेक्ट्रॉन डिक्रीज हो जाता है। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एक्सपेंशन की वजह से न्यूक्लियर चार्ज जो है डिक्रीज हो जाता है। इन अ ग्रुप atomic radii increase from top to bottom. However, size of 4D and 5D series element are nearly same in group due to lengthen and contraction. ग्रुप में एटॉमिक रेडिया इंक्रीज होता है टॉप से लेकर बॉटम तक, लेकिन जो 4D का जो साइज है और 5D सीरीज एलिमेंट का जो साइज है वो सेम रहता है लैंथन और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। तो ऊपर से लेकर नीचे तक जो एटॉमिक रेडिया जो है डिक्रीज, तो ऊपर से लेकर नीचे तक एटॉमिक रेडिया इंक्रीज हो जाता है। तो 4D और 5D सीरीज का साइज जो है वो सेम हो जाता है ग्रुप में लेंथन एंड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। तो एटॉमिक रेडिया जो है इंक्रीज होता है टॉप से लेकर बॉटम तक। 4D और 5D सीरीज एलिमेंट जो है सेम हो जाता है ग्रुप में लेंथन एंड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। लेंथन एंड कॉन्ट्रैक्शन इट इज अ स्टेडी और a very little decrease in size due to pure screening effect of 4f electron because of more diffuse shape of f orbital। तो लेंथन एंड कॉन्ट्रैक्शन इसमें साइज जो है वो कम हो जाता है, क्योंकि पुअर शील्डिंग इफेक्ट की वजह से 4f इलेक्ट्रॉन का पुअर शील्डिंग इफेक्ट की वजह से, क्योंकि f ऑर्बिटल का शेप जो है वो बहुत ही डिफ्यूज हो जाता है। ठीक है, तो लेंथन एंड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है कि 4f ऑर्बिटल होके भी एटॉमिक साइज छोटा हो जाता है, क्योंकि 4D ऑर्बिटल का जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है वो बहुत ही वीक हो जाता है और 4f ऑर्बिटल का शेप जो है वो डिफ्यूज हो जाता है पूरा स्क्रीनिंग इफेक्ट की वजह से। Then next is ionic radii. Ionic size of cation with same oxidation number decrease in period by the increase of atomic number. तो cation का ionic size सेम ऑक्सीडेशन नंबर रहता है, ठीक है, और पीरियड में डिक्रीज होता है जैसे जैसे एटॉमिक नंबर इंक्रीज होता है। तो कैटायन का साइज जो है सेम ऑक्सीडेशन नंबर के साथ डिक्रीज हो जाता है पीरियड में, ठीक है, एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने की वजह से। टिटेनियम +2 greater than vanadium +2 greater than chromium +2 greater than Mn +2 greater than Fe +2 greater than Co +2 greater than nickel +2 greater than copper +2. When oxidation number are different, ionic size decrease with increase in oxidation number. जब भी ऑक्सीडेशन नंबर अलग हो जाता है आयनिक साइज भी डिक्रीज हो जाता है, ऑक्सीडेशन नंबर भी इंक्रीज हो जाता है। जब भी ऑक्सीडेशन नंबर अलग अलग रहता है आयनिक साइज डिक्रीज हो जाता है, ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो जाता है। ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होता है, आयनिक साइज डिक्रीज होता है। टिटेनियम +2 ग्रेटर टिटेनियम +3 ग्रेटर देन टिटेनियम +4 ग्रेटर देन इरिडियम +2 greater than Cr+3 greater than Cr+4 greater than Cr+5 greater than copper plus greater than copper +2 etc. In a group, ionic radii increase from top to bottom. ionic radii में एटम जो है वो इंक्रीज होता है टॉप से बॉटम तक। लैंथनम L+3 greater than Y+3 greater than scandium +3. तो 4D 5D same group cation will have nearly same ionic size due to lantern contraction. So ionic radii जो है इंक्रीज होता है टॉप से बॉटम तक, ठीक है। फिर 4D 5D जो है सेम ग्रुप cation, तो जो 4D और 5D है सेम ग्रुप cation रहता है जिसका आयनिक साइज सेम ही रहता है लैंथन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। तो 4D और 5D ग्रुप में जो
4D और 5D ग्रुप में जो कटायन रहते हैं उनका साइज जो है सेम रहता है लेंथ एंड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। देन नेक्स्ट इज आयनाइजेशन पोटेंशियल। इसमें क्या रहता है आयनाइजेशन पोटेंशियल में, the ionization energy of this element is more than that of S block element but less than P block element। इस एलिमेंट का जो आयनाइजेशन एनर्जी है वो ज़्यादा कंपेयर टू एस ब्लॉक एलिमेंट से, लेकिन कम है पी ब्लॉक एलिमेंट से। हम लोग जानते हैं आयनाइजेशन एनर्जी क्या है कि मैक्सिमम एनर्जी ज़रूरी है ताकि वैलेंस शेल में से इलेक्ट्रॉन रिमूव कर सके। तो डी ब्लॉक एलिमेंट का जो आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू एस ब्लॉक एलिमेंट से, लेकिन पी ब्लॉक एलिमेंट से उनका आयनाइजेशन एनर्जी कम है। ठीक है। सो इन अ पीरियड ऑन मूविंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट there is a slow increase in ionization potential value as Z effective is reduced by shielding effect of n-1 d इलेक्ट्रॉन। तो पीरियड में क्या होता है, लेफ्ट से लेकर राइट तक आयनाइजेशन पोटेंशियल स्लोली इंक्रीज होता है जैसे जैसे न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है, रिड्यूस हो जाता है शील्डिंग इफेक्ट की वजह से n-1 डी इलेक्ट्रॉन की वजह से। तो पीरियड में लेफ्ट से लेकर राइट तक आयनाइजेशन एनर्जी जो है बढ़ जाता है स्लोली क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है और शील्डिंग इफेक्ट जो है वो वीक हो जाता है, कम हो जाता है, क्योंकि शील्डिंग इफेक्ट जो है n-1 डी इलेक्ट्रॉन को कम हो जाता है और न्यूक्लियर चार्ज का जो वैल्यू है बढ़ जाती है, इसलिए आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ता है स्लोली। हियर फॉर एग्जांपल vanadium has a smaller ionization energy compared to chromium. Chromium has क्रोमियम का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू वेनेडियम से। मैंगनीज का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू क्रोमियम से। आयरन का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू मैंगनीज से। कोबाल्ट का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू आयरन से। निकल का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू कोबाल्ट से। कॉपर का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू निकल से। जिंक का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा कंपेयर टू कॉपर से। ठीक है। तो स्लोली पीरियड में लेफ्ट से लेकर राइट आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगा, एटम का साइज कम हो जाएगा, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा और शील्डिंग इफेक्ट जो है कम हो जाएगा। एलिमेंट ऑफ ग्रुप 2b will have the highest value of ionization potential here। तो जो एलिमेंट 2b ग्रुप में उनका आयनाइजेशन पोटेंशियल ज़्यादा रहता है। The value of ionization energy for chromium and copper are comparatively higher because of 3d5 and 3d term stable configuration। तो जो क्रोमियम और कॉपर का जो आयनाइजेशन पोटेंशियल है तो 2b ग्रुप एलिमेंट में आयनाइजेशन पोटेंशियल जो है ज़्यादा रहेगा। मतलब जिंक, जहाँ पे जिंक है, कैडमियम है, मर्क्यूरी है, ऐसे ग्रुप में पोटेंशियल एनर्जी सबसे ज़्यादा होगा। अभी क्रोमियम और कॉपर का जो द वैल्यू ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी फॉर कॉपर क्रोमियम्स आर कंपेरेटिवली हायर बिकॉज ऑफ 3d5 एंड 3d टर्म स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन। अभी क्रोमियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 3d5 है और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 3d10 है। इसका मतलब एक हाफ फील्ड है, दूसरा फुल्ली फील्ड है। तो उसकी वजह से क्या होता है, कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल हो जाता है और इनका आयनाइजेशन एनर्जी बहुत ही बढ़ जाता है। देन आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप इन कॉपर ऑफ ग्रुप 2 बॉन्ड एंड 1b एलिमेंट। तो ग्रुप में नीचे से लेकर ऊपर तक आयनाइजेशन एनर्जी कम हो जाता है। जैसे कि ग्रुप 2 में कॉपर, ठीक है, जैसे जैसे ऊपर से नीचे जाता है तो आयनाइजेशन एनर्जी कम हो जाता है। इन ग्रुप आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज फ्रॉम टॉप टू बॉटम। तो ग्रुप में हमेशा आयनाइजेशन पोटेंशियल कम हो जाता है टॉप से लेकर बॉटम तक। एटम इन केस ऑफ ओनली 3b ग्रुप्स एंड 1b ग्रुप्स कॉपर ग्रेटर देन सिल्वर। तो एटम जो सो
तो आयरन से एनर्जी जो है टॉप से लेकर बॉटम तक इंक्रीज होता है। जैसे कि ग्रुप में आयरन से एनर्जी जो है डिक्रीज होता है टॉप से लेकर बॉटम तक। तो थर्ड बी ग्रुप के केस में और फर्स्ट बी ग्रुप के केस में कॉपर का आयरन से एनर्जी ज़्यादा रहता है कंपेयर टू सिल्वर से। सो ग्रुप में आयरन से एनर्जी जो है वो कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि एटम का साइज बढ़ जाता है, एटॉमिक नंबर बढ़ जाता है, ऑर्बिटल बढ़ जाता है। ठीक है, तो इससे आयरन से एनर्जी ग्रुप में कम हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। इन रेस्ट ऑफ द ग्रुप देयर इज एन इंक्रीज इन आयरन पोटेंशियल वैल्यू as force shielding occurs unaffected by 4f electron, hence greater effective nuclear charge that effective value exists। तो बाकी के ग्रुप में आयनाइजेशन पोटेंशियल बढ़ जाता है क्योंकि उसके पास फोर्स शील्डिंग रहता है। ठीक है, तो 4f इलेक्ट्रॉन अनइफेक्टिव रहता है और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो है जेड इफेक्टिव वैल्यू से बढ़ जाता है। तो आयनाइजेशन पोटेंशियल वैल्यू जो है किसी भी ग्रुप में इंक्रीज कब होता है, जब फोर्स शील्डिंग इंक्रीज हो जाता है, 4f इलेक्ट्रॉन काम नहीं करता है शील्डिंग बनाने के लिए, और तब न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है। द आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ 5d series is more than that of 4d and 3d element due to higher effective nuclear charge, which is due to poor screening effect caused by 4f electron। तो 5d सीरीज का आयनाइजेशन एनर्जी जो है ज़्यादा रहता है कंपेयर टू 4d और 3d सीरीज से, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा रहता है जो स्क्रीनिंग इफेक्ट को बहुत रिड्यूस करता है 4f इलेक्ट्रॉन का भी। 5d सीरीज का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा रहता है कंपेयर टू 4d से, और 4d का आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा रहता है कंपेयर टू 3d से, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, शील्डिंग को एकदम पुअर बना देता है 4f इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। ठीक है, तो इसमें आयनाइजेशन एनर्जी 5d सीरीज का ज़्यादा कंपेयर टू 4d और 3d सीरीज से। फॉर एग्जांपल, platinum fourth compound are thermodynamically more stable than nickel fourth compound, as formation of platinum 4 plus and nickel 4 plus require 9.36 and 11.29 kilojoule of energy। प्लैटिनम के पास फोर्थ कंपाउंड थर्मोडायनेमिकली स्टेबल है, मतलब प्लैटिनम +4 ऑक्सीडेशन में थर्मोडायनेमिकली स्टेबल है कंपेयर टू निकल फोर्थ ऑक्सीडेशन से। ठीक है, प्लैटिनम का 4+ है और निकल का 4+ है। उसमें प्लैटिनम को कितना एनर्जी की ज़रूरत है, 9.36, और निकल में 11.29 किलो जूल ऑफ एनर्जी। अभी प्लैटिनम जो है ठीक निकल के ग्रुप के नीचे है। ठीक है, लेकिन प्लैटिनम का आयनाइजेशन एनर्जी कम है कंपेयर टू प्लैटिनम से। ठीक है, क्योंकि निकल में एटॉमिक ऑर्बिटल्स बढ़ता नहीं है, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ता है और न्यूक्लियर चार्ज भी बढ़ता है। उसके वजह से न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने की वजह से जो शेल्स के इलेक्ट्रॉन का जो स्क्रीनिंग इफेक्ट वो रिड्यूस हो जाता है। 3D सीरीज में स्कैंडियम का आयनाइजेशन एनर्जी 631 है, टिटेनियम का 656 है, वेनेडियम का 650 है, क्रोमियम का 652 है, मैग्नीज का 717 है, आयरन का 762 है, कोबाल्ट का 758 है, निकल का 737 है, कॉपर का 745, जिंक का 906 है। 4D सीरीज में यट्रियम का 660 में, जिरकोनियम का 674 है, नोबियम का 664 है, मोलिब्डेनम का 685 है, टैंटियम का 703, रूबिडियम का 711 है, रूबिडियम का 720 है, पैलाडियम का 804 है, सिल्वर का 731 है, कैडमियम का 876 है। 5D सीरीज में लैंथन 541 है, जे 706 है, TA 760 है, टिन टंगस्टन 770 है, RE 758 है, ऑस्मियम 840, इरिडियम 900 है, प्लैटिनम 870 है, ऑरियम 888 है, सिल्वर
सॉरी मर्क्यूरी 1008 है।